Very, very good morning to everyone, to all the friends. This is Rishi Kumar from Rishi Gaps. Actually, this is regarding motivation, and I want to thank each one of you for supporting us and sending questions from all over the world. I got a lot of questions from Spain, from UK, and India also. And I have taken maximum questions in Hindi. I will be taking in English also. Motivation is very important, and here I am discussing about this Maslow pyramid. How important is motivation? Motivation has a very, very vital role, and here I will be talking in management terminology also. Like you must be saying, we have basic needs to be fulfilled. And then there are psychological needs, and then self-fulfillment needs are at the top. So psychological needs, we need motivation to fulfill our basic needs. Food, water, warmth, rest, safety needs, these are basic needs. Then psychological needs is sense of belongingness, esteem, love needs. And then there is a self-fulfillment needs also, realizing your own potential, creating activity. So motivation is one of the most important aspects. You should have motivation for your goal, for your profession. And why this motivation is important, this diagram, Maslow pyramid, has explained. And like I said, if there is a good director, then the actor performs. If you are motivated, even if your parents motivate you, then your performance enhances. If your brother, sister, or your friend motivates you, then there is a study that your performance enhancement is there more than 5-6 times what you would have done. That's why we say about teamwork, about how important is motivation. So here I will be taking different questions on motivation in Spanish, English, and Hindi also, because once question in Spanish I have taken, as there is a repeat pattern, all that. So the second diagram tells us about needs. Motivation is for needs. Then values. Our values, see, as a human, our values most of the time remain same. That is our manufacturing. Goals change over a period of time with age and all that. So you should have goals. So many people have different kind of motivation because their values are different. But motivation is the most vital aspect in life. Whether you are a sportsman, you are an actor, or you are a businessman. You feel motivated, you will perform very well. So here I will be now taking question. But this is a question which I liked, and there were many questions similar to this. And this question has come from Barcelona, from Camila Bing. And she asked me, so I will be answering this. And there is a pattern in this, such kind of questions I have. So this is in Spanish I will answer, and Spanish is the question, but I will first say in English. I don't have confidence as my business has suffered due to lockdown. I don't have motivation now. And this is from Barcelona, Spain. So she said, no tengo confianza. Why que mi negocio ha sufrido debido la sierra. No tengo motivation. Well, Camila, I would like to say that during COVID has made us globally very strong. Now we should improve our sanitation, hygiene standards and everything. And we have passed through that stage. Now vaccine has come. You should focus on your positive. Try to learn new things. Indulge in new activities or whatever you enjoy. You have lovely beaches in Barcelona. You can enjoy nature also.
I don't have much background, so I have answered this. In Spanish, I will answer. Hemos pasado por ese fase. Ahora la ilega la vacuna. Debes centre en positivo. Voy a tratar de aprender cosas nuevas. Disfrute de nuevas actividades. Vaya a la playa o lo que le gustes. Gracias. Thank you. I am Rishi Kumar from Rishi Gaps. And there were certain questions regarding motivation which I could not answer last time, so I am taking, because many of the people who have asked me question want to meet me, or they have sent anonymous also, they don't want to discuss it here, but many of them, they are repetitive questions, so I will be selecting some question in my next session. But these questions where the people have written that I should answer only in English because they do not know much Hindi, as I have answered in Hindi, so this is for them and many other people. So many of the problems might be similar. So as a motivation, I want to motivate you guys and all that. So I will read the question. This is from Akansha Puri and she belongs to Goa, and her question is, I am a fashion designer based out of Goa, but due to certain circumstances for last 2 years, my export business has suffered, and after the COVID, it suffered enormously. So I feel very low, demotivated, but my reason of demotivation is not COVID. So please answer this, Rishiji, and answer this in English only. So she is from Goa, Akansha. Very, very good morning to you, Akansha. See, you are from the textile sector. A lot of orders were cancelled because of Bangladesh, Vietnam, because of the currency. But now India's competitiveness has increased. And the main advantage that India has right now is that the Western countries, the developed nation, are moving from China to India. They have cancelled the export orders from China. So this is an opportunity for you. You should indulge, see it as a positivity, and try to contact your people in Europe, agents. You will get lot of opportunities, and try to learn new skills, new design and all that. And as Goa has got good beaches, go on the beach also, enjoy nature. Do whatever you enjoy. Feel positive. So I can understand that business-wise you have suffered. And this was happening with everyone. But COVID has been very positive for India in the context of China. Because now China won't get the business. There is a lot of opportunity for you. See it as a positivity. You should try to learn new skills. There is everything digital. Try to learn about trading also. If it interests you, whatever interests you, you should do that. My main purpose is that, see, everybody is different. So you should see the positivity. You live in a beautiful city. So enjoy nature. Okay, the second question is from Shitija Ahuja. She is from Chandigarh. And her question is that she has been costly compared to my sister. I have been costly compared to my sister. And she is an air hostess and very good looking. Whereas I have been not, I didn't succeed much in my life. So I feel not good about me, demotivated. I don't want to do. I am doing a very small job in an IT company. So
whenever there is a comparison of beauty, my sister is always given eclats. She has great following on Instagram and all that, whereas I don't have. So please tell me about the same, how I should resolve this. See, Shitija, nothing is 100%, and even beauty is lies in the eye of the beholder, all that. You know, the ends have changed over a period of time. There is show off on social media and all that. But first of all, you should never compare yourself with your sibling. You should be happy for her. And if she is trying to degrade you, then it's something else. But you should never compare. Our fingers are also not same. We are all dissimilar. We are all on analog devices. That's why we are called human. She is air hostess. She must be comparing. You are in the IT sector. Your job is secure. Everything is moving in digital arena. She must be thinking, I don't have job security. My job is not there. Yeah, I am telling you about the hospitality and aviation sector has suffered a lot. So this is from the job angle. About beauty, see, everything is very subjective. Even in the beauty, there are many actresses in Hollywood who are not good looking but great actresses. So beauty on physical traits, if somebody says beautiful, that is a very primitive thought. And like I will tell you about Instagram and Facebook, I feel it's it's kind of fake right now. Fakeism is going on, boosting yourself and all that. You should never compare yourself with your sister and try to do good in your profession. And you are beautiful. You have written this letter and I can see it. You are very, very, very beautiful. So have that positivity. Talk to your friend who is very positive. And based on physical characteristics, you should not have that comparison. Even Fair and Lovely, all these brands have been banned. That is kind of discriminating yourself. You are the best. So the third question is, so I have taken this question because these people have insisted that I answer in English. I am Pulak Banerjee and I belong to Kolkata. I want to know how important is to have positive people around you for the growth of yourself and your business and otherwise also. Hello Pulak, I have been to Kolkata long time back. And it's a great place, great culture. I see a lot of art entertainment in your town. People are enjoy. They are not so business minded and all that. They might be business minded, but they take art very seriously. Even in soccer also. I have seen in Calcutta, they take sports also very seriously. Well, first of all, It is your nature. It feels you are introvert and all that. So everybody, even Michael Jackson was introvert. And even in our Bollywood, there are many actors who are heroes or kind of discreet or introvert. So for a person like you, I feel it is important to have positive people. Even negative, see, negative is very subjective until and unless we feel. You should be diplomatic. You should avoid in your close circle negative people. Have positive people who encourage you, who are not judgmental. So it is very important. Like I will give you an example of a director, Indian cinema only. So there have been certain directors, like I tell you about Dev Saab. When he was his brother, when he used to direct, he told me, he used to feel very high. And same with me, if I get a great boss, I will do much better. And this happened in Netherlands, Spain. I have seen they give space and all that. Even in India, in MNC companies. So it is very good to have positive people, not cribbing, not comparing. Means, see, one might be self-proclaimed and all that. But positivity is very much required. And your parents must be positive, your wife can be positive, it depends. But
there must be a friend who will be very positive. You should discuss about your problems with him or her and see your positives. Nobody can be perfect in each and everything. Even perfection is a wrong word for humankind, and even in digital, I said, as we are all analogs, so it is very important to have a positive environment and positive people around you who motivate you, because then your performance becomes 10x. So positivity is very much required. And like I tell you, Karan Johar, when he did movie with Shah Rukh Khan, so both of them are positive. He might not be positive over many other people, but both of them complemented each other. So even in jobs, when you have a tuning, so it is very, very important to have positive people and positive thought. You should surround yourself, have few friends, close friends who are positive, or your family. Discuss about yourself, indulge in your hobbies, do yoga, enjoy nature, and music. Calcutta is the music capital of India, so enjoy that. This is question from, I am Jagdish Agarwal, and I have been feeling very low for last 5 years due to certain family problems, financial issues also regarding property. I don't have financial issues in terms of surviving. We have ample money, but there have been certain dispute in properties with my brothers. So how to have positivity? I'm from Haryana. Okay. Jagdish ji, very, very, I wish you all the best. See, you have to discover yourself. You should be having positive thoughts. There are many things, self-talk, see, all the property, all the assets will remain here. Sometime we want, you know, that we should have justice. So you should try to talk to your brothers and solve the problem through lawyer and all that. And like your family problem, discuss with your wife or children or any of your friends, and be positive. See, the biggest positive of life is that everything will remain here only. You came here like this, you will go also like this. So we should not fight for assets, but everything should be justified. It is not that you should get nothing. So I do not know the case and everything, but try to indulge in your hobbies, do yoga, do walking. I've been seeing people have been sitting in COVID due to the fear of COVID and not going out much. That is also very negative, because then you don't get various other vitamins, vitamin D, oxygen levels. Because if you are sitting idle in a home, you know, even if you close a house, termite will come. So you should go out, do some dance. And that is the spirit you should have. And about property, you should talk through lawyers and all that. You should send me more details about it. Now, this is an anonymous question. The guy has not told his name. I have great body, physique, and I am now 38 years old, but I have no girlfriend and hence have no motivation, because I could not ever get any girlfriend. Girlfriend. See now, okay. I will say, you must be shy nature and all that. So you should do personality development and all that. And having a girlfriend is not a big issue. It's all destiny and all that. Many people who have been a girl are crying that they got married, now their life is hell. So in a way, you are lucky, and having no girlfriend is not a problem. Body, you have built great body and physique, that is for you. You are a hero and definitely a star and all that. So you should indulge in your hobbies, do personality development, learn new activities,
think about your goals. The biggest motivation is for your goals, for your parents. And if you succeed professionally and all that, you will get lot of girls. Rishta and all that, also for marriage and all that. So having, actually, even girls you belong to, you have not written town also, I don't know. You are from urban area, which kind of city. Girls are shy. So you have to approach a girl in order to make a girlfriend. But if you are not able to make a girlfriend, no problem. You should have a goal. Professionally, that is my motivation. For my parents, for my brothers, for my family, all that. For should talk to them. But you made your a great body and physique for having a girlfriend. That is not good thought. That is for you. That is your goal. Ultimately, destiny, you do personality development course also. You seem shy person. So I don't have much background with city you have not written. So be positive. All that, and I have said various other mechanisms. You can do laughter, clapping, then various other aspects. We do tailor-made solutions also for a guy like you. You have great body, physique. That is the biggest, you're one of the achievements. So you should do personality development also, mentally and all that. Now this is a question, very important question, and I seen pattern on this. I got 5-6 question somewhere, some kind, this kind. We are couple and have no child even after trying for 10 years. And now my age is 40 years and my wife age is 37 years. We feel demotivated. Sandeep and Sweta from Bombay. They have not said about their full name. Well, having a child is, there are many positives, and but one child is okay because in our country is like now overpopulated, like we had a policy in China, so I can understand. But having your own biological child is not a big thing. You can always adopt, you can give a life to a new person. I can understand. And there is nothing you feel demotivated. It's there are multiple factors you must have discussed with your doctor and all that you have tried for 10 years. So there are many people who are who have 2-3 child and they are crying, they are not able to afford. Or even I will tell you, in Europe they don't want to do babies, many of them, because they feel that it will kill their freedom and all that. So I am not saying that you should not have a baby and all that, but you should adopt, because many girls, many small boys need adoption. You can adopt and keep them as your child. The happiness which you will get is much larger than this. Biological child is okay, I can understand that we are following this process. So you are doing a great charity in a way that you are making our country, our city less populated, you should feel. And concentrate on your positive, focus on yoga, various other activities, your hobbies, there are various exercises, whatever you enjoy, whether it's game, exercise, or talking to a friend, or even having a beer a while, or you should do that. And don't run for it, because I have seen people googling, the thousand of suggestions come, some tantric come. Don't get into all the, and they manipulate this tantric and all that. That is the most but yeah, visiting a temple is okay, but getting a service of tantric, that's not good. You can always have a adoption. The biggest satisfaction which you will get, you will give a life to a new sapling. And ultimately, people like me will salute you. Because I believe in such process. There are many people. And many celebrities have done this in Western country, in India also. Okay, somebody asked me, what are your hobbies?
Rishi, what are your hobbies? This is Rachna Chauhan. I am just taking one question. There are many questions. And why don't you do serials or movies? See, my hobby is like in stock market. It's one of my biggest hobby. Then even chess and soccer. I watch some like a show like Money Heist, and reading books also, business magazines is one of my hobby. So then playing guitar, music, learning about music and all that is my hobby. So all this is my hobby, and even driving is, and having a drink a while is also my hobby once a while. So it depends, you know, the various facets depends on mood. Like yeah, chess, my stock market, then listening to music and singing and playing guitar is one of my hobbies. So why don't I do serial? See, I didn't do serial that time because I felt everything is scripted, nothing is natural, and there are many great producers, many good serials came, very good production houses. But I am no cut kind of person and scripted, and I didn't feel like I should do serial that time because sir also said that you should not do a serial, you should do a movie. But then it didn't happen. I could not earn that money that I make a movie like Hollywood and or some big movie, some movie with some message and all that. But serials don't interest me, all that. I am not, we do respect to each other, even they go for commercial and everything is repetitive, scripted, you are just a machine and you die, plastic surgery, double role as per the serial's success. The elongate is also. So a serial like Money Heist is a great serial, or documentary, there are many serials like Lucifer and all that. Even Indian serials, there must be some good serials. But I didn't have any interest in doing serial as such. But some documentary or movie, it requires a lot of time. And my main motto is to inspire, motivate people. You should do serial if you have talent. You should. There are some relatives of mine who have a lot of talent, so this is for them. My friends have, their children have. So it is for motivation. They should do. I am not belittling a serial. So, but creative satisfaction is not, I feel. I didn't do serial that time. And Dev Saab was offered me movie and I did that. But now, I ask you, how many people watch serial? I don't think there's so much digital content. But something unique should come. Like Haya, a serial which is comical, comedy series is good. I will like to do that, but I should have time. My involvement is in stocks and all that. You require a lot of time and motivation. So this is for you, all of you who have talent and who could not do. So this is from Rachna. Thank you everyone for watching this. And if you like it, please subscribe our channel. And this is for you guys. Thank you. हेलो फ्रेंड्स, दिस इज ऋषि कुमार फ्रॉम ऋषि गैप्स. आप लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, बहुत से खूब सा सपोर्ट आया है फॉर मोटिवेशन एंड इंस्पिरेशन. ये मेरा एक पैशन है एंड आई बिलीव कि अगर हमारी सोसाइटी में अगर हम मोटिवेशन हो और इंस्पिरेशन हो, हम अगर इंस्पायर करें, मोटिवेट करें, तो एज अ सोसाइटी बहुत वैल्यू एडिशन ऐड होगी और आपकी पॉजिटिव क्वालिटीज को हम निखार पाएंगे. तो एज अ सिटी, एज अ कम्युनिटी, इट विल लीड टू लॉट ऑफ डेवलपमेंट. इससे आपका घर भी आगे बढ़ेगा, आपका आपकी टीम की भी वैल्यू एडिशन होगी. आप कहीं जॉब भी कर रहे हैं तो आप निखार के आएंगे. जैसे कि एग्जांपल ये है कि एक अच्छा एक्टर हो, डायरेक्टर अच्छा हो, तो वो अगर डायरेक्टर उसको समझता है तो वो बहुत अच्छी एक्टिंग कर पाता है. तो ऐसे ही अगर आपका बॉस अच्छा है और आप उसके अंडर काम कर रहे हैं, तो आपकी जो वैल्यू है, आपकी जो आउटपुट है, कहीं ज्यादा होगी. तो इसी सिलसिले में मैंने ये मोटिवेशन के क्वेश्चन स्टार्ट किया और मेरा ये मानना है
आई फील दिस वेरी क्लोज टू माई हार्ट. और मोटिवेशन की जरूरत हमारी सोसाइटी में, जो एशियन कंट्रीज में है, कि एक तो कंपटीशन की भावना हमारे अंदर इतनी नहीं होनी चाहिए. कंपटीशन, कंस्ट्रक्टिव कंपटीशन ठीक है, डिस्ट्रक्टिव कंपटीशन नहीं होना चाहिए. जेलस, एक यूनिटी की भावना होना चाहिए, इकट्ठे मिलके हम अपनी कम्युनिटी को आगे बढ़ाएं. मैं ना कास्ट में विश्वास रखता हूँ, ना मैं, मेरा ये मानना है जेंडर में. हमें हर किसी को एक ह्यूमन देखना है, और अगर हम उसको निखारेंगे तो एज अ कम्युनिटी इट विल डेवलप. तो इसी सिलसिले में कर आज जो मैं क्वेश्चन दूंगा, आप लोगों ने बहुत क्वेश्चन भेजे हैं मुझे, ऑल ओवर इंडिया से भी, अब्रॉड से भी क्वेश्चन आए हैं, लेकिन मैं अभी वही क्वेश्चन लूंगा जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं, एंड कुछ रिपीटेटिव भी है, और जो हमारी टीम ने सोचा कि बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको इस सेशन में लेंगे, और उसी को मैं एक्सप्लेन करूंगा कि आप कैसे मोटिव. देखिए, कोई भी फॉर्मूला नहीं है मोटिवेशन का. अगर आपका कोई अच्छा मित्र होगा, या आपके घर में आपके मम डैड या ब्रदर आपको मोटिवेट करेंगे, तो आपके आउटपुट बढ़ेगी. जैसे मैंने अपने एक वीडियो में बोला था, देखिए हर किसी की अपनी क्वालिटी है. अगर आप उस क्वालिटी में काम करेंगे, एक मूवी बनी थी तारे जमीन पर, और ऐसी बहुत सी मूवीज बनी है, तो आप आगे बढ़ेंगे, और आप आगे बढ़ेंगे तो आपके माँ बाप भी खुश होंगे. लेकिन अगर हम उसको अलग फील्ड में डाल देंगे तो वो उतना प्रॉस्पर नहीं कर पाएगा. तो मैंने इसके एग्जाम्पल्स भी दिए हैं. तो अगर आप देखिए, मोटिवेशन होगी तो आप बहुत अच्छा करेंगे. हॉबी अलग चीज है, कई बार हमारी हॉबी बहुत अच्छी है लेकिन उसमें हम इतना अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तो वो ठीक है, इंटरेस्ट धीरे धीरे डेवलप कीजिए एंड ऑल दैट. हॉबीज में भी आपको करना चाहिए, बट मोटिवेशन आपकी स्ट्रेंथ में होनी चाहिए, जो जिसमें आप में निखार है, जो आप सबसे बेस्ट करते हैं, और आपको इंटरेस्ट भी है. मेरा ये मानना है, अगर आपका उसमें इंटरेस्ट है तो आप और अच्छा करेंगे. तो इसी सिलसिले में मैं क्वेश्चन लूंगा. तो ये मेरा क्वेश्चन था. एक आप स्टॉप कीजिए इसको, बोला तो. आई हैव सीन योर वीडियोस आर्टिकल्स एंड आई वॉन्ट टू नो, वेन वन हैज वेरी लेस मनी, हाउ ही शी कैन बी मोटिवेटेड. ये अंजू सबरवाल है जिन्होंने क्वेश्चन लिखा है. देखिए, बहुत अच्छा सवाल है. आपके पास सर्वाइवल करने का पैसा है अंजू जी. ऐसा ह्यूमन क्या है कि हम हमेशा अपने आप को एक दूसरे से कंपेयर करते हैं, और ये एशियन कंट्रीज में ज्यादा है. अगर आप वेस्टर्न वर्ल्ड में जाएंगे वहां कंपैरिजन नहीं है, इसलिए उधर कुछ और प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ कुछ और प्रॉब्लम है. यहाँ प्रॉब्लम सबसे ज्यादा है कि एक तो फीलिंग ऑफ इनजस्टिस है, जेलेसी है, कंपैरिजन है. तो आपके पास पैसा उतना है कि आप सरवाइव कर सकते हैं अंजू जी. तो आपको कोई भी, अब मेरा कहना फाइनेंशियल मार्केट है, क्रिप्टो करेंसी, बहुत सारे आजकल फील्ड है, आप उसमें अपने को आपको ट्रेन कर सकते हैं, जो भी आपका इंटरेस्ट है. और मोटिवेशन ये रहना चाहिए कि मुझे आगे बढ़ना है, और आगे ये नहीं कि सिर्फ वेल्थ में ही, सिर्फ फाइनेंशियल वेल्थ नहीं है, आपकी पीस हैप्पीनेस ये भी एक फॉर्म ऑफ वेल्थ है. क्या कहेंगे, ये भी एक फॉर्म ऑफ वेल्थ है, और ट्रेनिंग भी एक फॉर्म ऑफ वेल्थ है, टाइम भी. तो आप अपने आप को ट्रेन कीजिए, अपने आप को जो भी आपकी फील्ड है उसमें, और मनी आना या ना आना वो सेकेंडरी मैटर है. आप पहले अपने आप को ट्रेन, देखिए आपके पास सबसे बड़ी बात है, मैं कहता हूँ लेबर, मैंने बिल्डिंग बनाई या कुछ, तो मैंने देखा वो बहुत खुश है क्योंकि उनकी एक्सपेक्टेशन ही कुछ नहीं है. लेकिन ऐसा भी नहीं है, कंस्ट्रक्टिव होना चाहिए. और आप अपने फ्रेंड से बात कीजिए या किसी से भी फैमिली में, और अपने आप को मोटिवेटेड ये रखिए कि मुझे आगे बढ़ना है, और सिर्फ पैसे में नहीं बढ़ना, और भी चीजों में बढ़ना है. अगर आपके पास वेल्थ उतनी है कि आप दाल रोटी खा सके, बाकी देखिए सोने की रोटी कोई भी नहीं खाता, बट अपने आप को ट्रेन करें. और आज की डेट में इतनी डिजिटल लाइन में इतनी सारी, देखिए आज सबसे बड़ा पॉजिटिविटी क्या है कि वर्ल्ड पूरा रिडंडेंट है. आप मुझे बताइए अंजू जी, बहुतों के पास करोड़ों अरबों रुपए, मैंने राजा महाराजाओं से मिला हूं जयपुर में, देखा है आज वो कहीं जा नहीं पा रहे.
तो वैसी वेल्थ का फायदा भी क्या है? एक है आप पहाड़ पे चढ़ी जा रहे हैं, चढ़ी जा रहे हैं, अब मेरा नया टारगेट है आप दूसरे पहाड़ पे, तीसरे पहाड़ पे, एक बंदा आराम से सांस ले रहा है, तो किसकी लाइफ अच्छी है? बहुत रिलेटिव है। तो आप भी अंजू जी, हाँ अब ये आएगा कि आपके पास बहुत कम पैसा है आपको, तो उसके लिए मोटिवेटेड रखिए कि मुझे अपनी बेसिक्स चाहिए लाइफ के अंदर, बट ना हो कल। देखिए कहते हैं एक कहावत है, अपना कर्म कर, अपना काम कर, बाकी फल मिलेगा नहीं मिलेगा वो सेकेंडरी है, काम करो अपना, ठीक है। ये एक्चुअली क्वेश्चन मैं उस तरह के ले रहा हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट और कुछ रेपिटेटिव क्वेश्चन भी है। सबके क्वेश्चंस आप मुझे भेज भी सकते हैं, और क्वेश्चंस जो हम सेशन भी कनेक्ट करेंगे। ये क्वेश्चन है, ये करुणा चौधरी जी ने लिखा है, ये हरियाणा से हैं, इन्होंने अपना सिटी नहीं बताया। माई सिस्टर्स चाइल्ड आर डूइंग वेरी वेल इन लाइफ विद रिस्पेक्ट टू देयर कैरियर्स एंड जॉब्स, एंड वेयर एज माई टू चाइल्ड आर नॉट डूइंग वेल सेटल्ड, आर नॉट गुड, सो आई फील वेरी सैड, वेरी नर्वस फॉर देम, एंड आई डोंट हैव एनी मोटिवेशन लेवल। देखिए ये सब भी जो है, देखिए मैं सोच रहा हूँ, देखो मोटिवेशन सबसे बड़ा क्या है, देखिए पहली बात तो आपको अपने बच्चों को, अपनी बहन के बच्चों से मेरे हिसाब से कंपेयर, एवरी बॉडी हैज डिफरेंट डेस्टिनी, डिफरेंट लव, बट आपके बच्चे पढ़े हुए हैं, लगे रहें, अपने आप को और ट्रेन करें, आज और एजुकेशंस भी हैं और कोर्सेस भी हैं, अपने आप को इंटेलेक्चुअली इक्विप करें। अगर इंटेलेक्चुअली इंटरेस्ट नहीं है, एंटरप्रेन्योरशिप में जो भी उनकी है, आप आपका ये होना चाहिए मुझे उनको आगे बढ़ाना है, सिर्फ पैसे में या जॉब में नहीं और भी चीजों में। तो आप देखिए हर बच्चे के अंदर कुछ कला होती है, आप उस कला को समझिए अपने बच्चों की, और उनको आप डीमोटिवेट मत करें। आपकी मोटिवेशन ये होनी चाहिए कि मैं अपने बच्चों को मोटिवेट करूंगी, ये सबसे बड़ी मोटिवेशन है, और उनको मैं सिखाऊंगी। जो भी उनका इंटरेस्ट है, आईटी फील्ड में है तो आप उसमें और ट्रेन कीजिए, आज की डेट में लोन्स मिल जाते हैं, हायर एजुकेशन में जा सकते हैं, या अगर वो एजुकेशन में इंटरेस्ट नहीं है तो वोकलाइज कोर्सेज हैं, लेकिन आपकी मोटिवेशन होनी चाहिए, उनको हमेशा मोटिवेट करूंगे। बाकी देखिए कंपैरिजन किसी का किसी से नहीं करना चाहिए। आपका अगर आपकी सिस्टर सिस्टर से बात करें कि यू आर वेरी हैप्पी फॉर आप हैप्पीनेस रखिए, बाकी अगर उसके देखिए क्या कई बार क्या होते हैं ना, बच्चे बोल देते हैं कि देखो हम ये जॉब कर रहे हैं ऑल दैट, तो आप अपने बच्चों को समझाएं कि डोंट टेक इट टू हार्ट एंड ऑल दैट, आप उनकी पॉजिटिव्स ही बताइए हर जगह, नेगेटिव्स मत बताइए, क्योंकि क्या है कि बच्चे की साइकोलॉजी पे बहुत अंतर पड़ता है। और मैंने देखा है यहाँ दिल्ली के अंदर यहाँ कंपेरेटिव बहुत ज्यादा है कि मेरे बच्चे की जॉब लग गई, ये पैकेज है, कुछ बढ़ा चढ़ा के भी कह देते हैं, बट आपको खुश होना चाहिए, ये जरूर रखे कि कोई अनहैप्पीनेस की फीलिंग नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी बहन के बच्चे अच्छा कर रहे हैं तो दे शुड बी हैप्पी, बट शो ऑफ नहीं होना चाहिए उनकी तरफ से। आप उनको सब भी कर सकते हैं कि आप मेरे बच्चों के सामने बार बार आके मत बोला करो, क्योंकि उनके पास जॉब नहीं है तो उनके लिए नेगेटिव है। मैंने ये देखा कि हमारे सर थे, उन्होंने बताया कि अगर आपके पास किसी फ्रेंड को ड्राइविंग नहीं आती या कुछ, तो आप यही कहो मैं तो सीख रहा हूँ यार, या किसी को इंग्लिश प्रॉपरली नहीं आती यार मुझे कौन सी आती है, या किसी को डांस नहीं आता तो एज अ फ्रेंड मेरा ये पर्पस ये होना चाहिए कि मैं ये बोलूं मुझे नहीं आता। ये कंपैरिजन कभी किसी का किसी से नहीं है, हर किसी की अपनी किस्मत है, ऑल दैट, और आप अपना कर्म करें। एक ये क्वेश्चन है, हाउ कैन यू बी मोटिवेटेड व्हेन योर पार्टनर ऑलवेज फाइंड नेगेटिव इन यू, ये पायल शर्मा ने लिखा है। देखिए ये तो फिर एक पार्टनरशिप प्रॉब्लम है, एक इशू है। आप अपने पार्टनर से पूछिए कि भाई मेरे अंदर क्या नेगेटिव, क्या देखते हो आप, इंट्रोस्पेक्ट करें आपके खाने को लेकर आपकी। देखिए मेरा एक मन है, फिजिकल अपेयरेंस पे जज करना बहुत प्रिमिटिव थॉट है किसी की भी, कि ये फैट है या ब्यूटीफुल है।
ऑल दैट, वो किसी भी मतलब हर आदमी में कुछ अच्छाई होती है. आप अपने पार्टनर से बात करें कि आप उनके अंदर अच्छाई देखती हैं, आप उनके अंदर पॉजिटिविटी देखना चाहती हैं, आप उनको ग्रो करना चाहती हैं, तो वो उनका भी पर्पस ये होना चाहिए कि वो भी आपको ग्रो करें. अगर इसके बाद भी वो नेगेटिव फाइंड आउट करते हैं तो आप उनसे इसको सीरियसली डील करें. क्योंकि देखिए अगर कोई फ्रेंड होता है अगर नेगेटिव फाइंड आउट करता है, हाँ एक क्वेश्चन आया था कि आपका फ्रेंड नेगेटिव फाइंड आउट करता है, ऐसा भी क्वेश्चन था. अगर ऐसा है तो उस फ्रेंडशिप का कोई फायदा नहीं है, आप डिप्लोमेटिकली धीरे धीरे उनसे कट जाए. क्योंकि अगर इंसान देखिए कंस्ट्रक्टिवली देख रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन एक इंसान आपके अंदर हमेशा नेगेटिव देख रहा है, आपका हस्बैंड जो आप लिख रही हैं, तो वो रिलेशन मेरे हिसाब से वर्थफुल नहीं है. आप उनसे बात करें, नहीं तो ये आपकी पर्सनैलिटी को खराब कर रहा है. क्योंकि मेरा ये मानना है कि हर इंसान में पॉजिटिव होते हैं, नेगेटिव होते हैं, कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसके अंदर हर चीज नेगेटिव हो. अगर वो देख रही है तो या तो वो इतना डीप नहीं है, या फिर उनके अंदर आपके एक कहते हैं ना नेगेटिव माइंडसेट हो गया है. तो आप उनसे थोड़ा डिबेट करें, बात करें क्या. और मैं ये नहीं कहूंगा कि आप भी उनके अंदर नेगेटिव देखें सारे, लेकिन ये सबसे बड़ा नेगेटिव है. एक इंसान नेगेटिव आपके अंदर देख रहा है तो आप उनसे बात करें भाई, नहीं तो ये रिलेशन ठीक नहीं है. आप मोटिवेशन के लिए आपके कुछ फ्रेंड्स होंगे जो आपके अंदर पॉजिटिव देखते हैं, आपकी मदद, उनसे बात करें और इनको इग्नोर करें आप. हो सकता है उनके अंदर आपके लेकर जैसे आपने लिखा है आप, हाँ यू आर वर्किंग इन अ एमएनसी कंपनी, जो मैंने बोला सॉरी, यू आर डूइंग अ जॉब, तो ये सबसे बड़ा पॉजिटिव हो सकता है, इसलिए वो नेगेटिव देखते हैं क्योंकि वो लाइफ में इतनी प्रोग्रेस नहीं कर पाए. तो ये उनका दबाने का तरीका हो सकता है, इनसिक्योरिटी हो सकती है. तो आप इंडिपेंडेंट है पायल जी, आप कुछ है आप, नहीं तो इस रिलेशन को थोड़ा टाइम दीजिए, नहीं तो वॉक ओवर कीजिए. ये मेरी राय है. बाकी देखिए इसके अंदर बहुत, आपने मुझे बहुत ही ब्रीफ बताया है, इसके लिए यू नीड टू कंसल्ट अ काउंसलर आल्सो एंड योर मदर फादर. अब मुझे नहीं पता मम्मी फादर को भी इतने डीप होंगे, नहीं तो अपने किसी फ्रेंड से जरूर बात करें. क्वेश्चन है अनुपम अग्रवाल का कि आई हैव लॉस्ट लॉट ऑफ बिजनेस इन कोविड, नाउ आई फील वेरी वेरी डीमोटिवेटेड टू डू बिजनेस एंड ऑल दैट इन करंट सिनेरियो, प्लीज सजेस्ट मी. देखिए अनुपम जी, दिस हैज नॉट हैपेंड विद यू. मैं ये कहूंगा आपको ऐसी ऐसी इंडस्ट्री है जो एंटरटेनमेंट सेक्टर का, मैं बता रहा हूं, मेरी कुछ मेरे फ्रेंड्स हैं जो मूवीज में है, प्रोडक्शन लाइन में, ऑल दैट. आप अपार्ट फ्रॉम 15-20 हीरोज छोड़ दीजिए या टॉप के डायरेक्टर प्रोड्यूसर 25, आपका पूरा बॉलीवुड अफेक्टेड है, सीरियस अफेक्टेड है. आप कितना भी OTT प्लेटफॉर्म कह दीजिए, लेकिन वो रेवेन्यू नहीं है. उसके अलावा होटल इंडस्ट्री, सेकेंडली होटल इंडस्ट्री हैज बीन वेरी सिवियरली अफेक्टेड. जितनी जॉब्स थी, मैं कह रहा हूं 50% लोगों के पास तो जॉब्स ही नहीं आज की डेट में होटल इंडस्ट्री में, और जहां पे जॉब्स भी है वहां कट है. तो ये सेकेंड सेक्टर है जो बहुत सिवियरली अफेक्टेड हुआ है. थर्डली आपका टूर एंड ट्रेवल, आज की डेट में ट्रेवलिंग हो नहीं रही है, इंटरनेशनल ट्रेवल तो बिल्कुल बंद है, बहुत ही कंपल्शन पे लोग जा रहे हैं. तो थिंग्स आर कमिंग बैक. आप कोविड में कुछ अपने आप को ट्रेन करें. देखिए बिजनेस क्या है कि बिजनेस के तरीके क्या होते हैं, कुछ अपने आप को अल्टरनेट स्ट्रीम में भी ट्रेन करें. जैसे मैंने बताया आज हिंदुस्तान में लो मात्र 2% लोग स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हैं, फाइनेंशियल मार्केट में. चेक आप जैसे कह रहे हैं क्योंकि आपका बिजनेस माइंडसेट है ऑल दैट, तो आप अपने आप को स्टॉक मार्केट के लिए ट्रेन करें, करेंसी के लिए ट्रेड करें, कमोडिटीज के लिए ट्रेन करें. एंड मैं उसका भी प्रोग्राम बनाऊंगा और उसमें देखिए यू कैन मेक लॉट ऑफ इन्वेस्ट रिटर्न्स इन दैट. मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आइशर मोटर्स एक कंपनी है जिसमें अगर आपने 1 रुपी लगाया होता आज से 20 साल पहले तो वो आज 100x. ऐसे अजंता फार्मा है जो मैंने सुजेस्ट भी किया था. तो स्टॉक मार्केट के अलावा आपका इंटीरियर डिजाइनिंग कोर्सेस है, आपका बहुत आज की डेट में डिजिटल मीडियम क्या आप जाके ट्रेन कर सकते हैं.
और दूसरा जो भी हॉबीज हैं उसमें इंडल्ज कीजिए, अपने बिजनेस के बारे में भी कुछ ट्रेनिंग ले सकते हैं, जो भी आपका इंटरेस्ट है। अल्टरनेट एवेन्यू तो मैंने बताया, कल सारा पैसा आपका सिर्फ बिजनेस पे ही डिपेंडेंट ना हो, क्योंकि आज मैंने देखा है डिजिटल रेवोल्यूशन है, इसलिए फाइनेंशियल मार्केट में बहुत सारे अकाउंट्स खोल रहे हैं, इसलिए मैंने आपको बताया। एक ये राजीव सन्ना का क्वेश्चन है कि मैं अब्रॉड जाने की कोशिश कर रहा था काफी टाइम से, बट अब ये कोविड के बाद यूनिवर्सिटी में मुझे मुश्किल लग रहा है जाना, और मैं बहुत डिसहार्टन्ड हूँ। तो मैं यही है मिस्टर सन्ना, पढ़ाई की कोई सीमा नहीं, आज इंडिया की यूनिवर्सिटीज टॉप क्लास आप हर चीज बाहर स्टडी करने के लिए आपको, हाँ नो डाउट यू गेट लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, लॉट ऑफ न्यू थिंग्स, न्यू एवेन्यूज, बट आप बाहर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए भी जा सकते हैं। तो आप मोटिवेशन रखिए कि मुझे इसको पोस्ट ग्रेजुएशन में मैं बहुत अच्छा करूंगा, अपने लिए, किसी से कंपैरिजन नहीं। तो आप अभी इंडिया में ही ट्राई करें जो भी है, और बाद में आप बाहर जाएं। ये सौरभ मिश्रा है, ये भी एक है कि इनकी लाइफ में कोई अभी तक कोई रिलेशंस नहीं बने, कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, वैसे इनका पैकेज बहुत अच्छा है एंड ही बिलोंग्स टू आईटी सेक्टर, बट ये अपने को दिखने में कहते हैं कि ये थोड़ा स्क्विंट है और थोड़े कॉम्प्लेक्शन इनका बहुत ब्लैक है। ये मैंने पहले भी इस तरह का क्वेश्चन लिया, तो आप मुझे सुजेस्ट करें जिससे मैं मोटिवेटेड फील करूं कुछ। देखिए ये भी एक रिपीटेटिव थोड़ा क्वेश्चन है, लेकिन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट आई टेक सच क्वेश्चन। मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, लियोनेल रिची, स्टेवी वंडर, आपका विटनी ह्यूस्टन, माइकल जैक्सन, ऑल दीज आर ब्लैक पीपल। आप इतना अच्छा कर रहे हैं आईटी सेक्टर में, आप फोकस करें, और मे बी आपकी अरेंज मैरिज है क्योंकि आप बाय नेचर रिजर्व्ड है, तो आपको बहुत अच्छी लड़की मिलेगी, कि यू आर हैविंग अ पैकेज ऑफ 7 फिगर्स जो आप बोल रहे, बट हो सकता है आप रिजर्व्ड हैं, हर किसी की अपनी नेचर है। और देखिए फ्रेंडशिप बल्कि अच्छी चीज है, आपकी ऐसी दोस्ती नहीं हो रही तो ये बढ़िया है, ये बढ़िया है, क्योंकि इसके पॉजिटिविटी भी है। कोई भी गर्ल आपको अगर आ रही है आपके पैसे पे, तो कल आपको बहुत उसके बाद दुख होगा। आप अपने आप को आज की डेट में आईटी सेक्टर में और ट्रेन करें, और आपको तो फाइनेंशियल मार्केट में भी आ सकते हैं, वो आपके लिए मोटिवेशन होना चाहिए, और मोटिवेशन अपने कैरियर को लेकर आप करें, अपने लिए जी। बाकी हो सकता है आप के लिए कोई लिखी हो आपकी किसी के साथ फ्रेंडशिप, सो टाइम विल कम, गिव योर सेल्फ टाइम, बट डोंट रन फॉर इट, रन फॉर योर सेल्फ। बाकी जैसे मैंने बोला आप स्क्रीन, ये सब बहुत छोटी चीजें हैं, अपने किसी फ्रेंड से बात करें और ऑलवेज फील मोटिवेटेड। आप इस दुनिया में आए, आप जंग जीत के आए, और सबसे बड़ी बात है आप आईटी सेक्टर में काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं, जहां आपका आपने बूस्ट भी किया अपने पैकेज। मैं तो खैर पैसे को भी इतना महत्व तो नहीं देता, बट यह आपकी एक कामयाबी है, उस सिलसिले में मैं बता रहा हूं। एक क्वेश्चन है अंकुश शर्मा का कि मुझे बहुत टाइम से जॉब नहीं लग रही है मेरी, इसके कारण मेरे पेरेंट्स मुझे वो करते हैं, इंफीरियर कॉम्प्लेक्स देते हैं, और जो उन्होंने वर्डिंग लिखी है, और मैं एक सिंपल ग्रेजुएट हूं, मैं क्या आगे पढ़ूं या मैं क्या करूं या जॉब करूं। देखिए आज की डेट में मैंने बोला जैसे आईटी सेक्टर में आप ट्रेनिंग कर सकते हैं, जो भी आपने मुझे सब बताया, नहीं आप मुझे क्वेश्चन थोड़ा और लिखिए कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। आपने लिखे बीए, अच्छा अब बीए आपने किया है, बट आप आगे एमबीए कर सकते हैं, बहुत सी लाइनों में आप जा सकते हैं अगर आपका इंटरेस्ट आईटी सेक्टर में, आईटी सेक्टर में बहुत अच्छा भविष्य है, आज डिजिटल सेक्टर में बहुत अच्छा
आपका फ्यूचर है, तो मेरे हिसाब से आपको अभी पढ़ाई करनी चाहिए। वोकलाइज कोर्सेज भी कर सकते हैं, अब्रॉड भी जा सकते हैं, लोन भी मिल सकता है। और देखिए, जॉब आज नहीं है इतनी सारी, सिर्फ डिजिटल सेक्टर में है। लेकिन अब वैक्सीन आ गई है, थिंग्स आर मूविंग, हम अंधेरे से अब रोशनी की तरफ आ रहे हैं। एंड हमेशा याद रखिएगा, आफ्टर नाइट देयर इज अ डे। तो वर्ल्ड सीखा है पेंडेमिक से ऑल दैट, और आज आपको जॉब नहीं लग रही है, उसका कारण है जॉब्स है भी नहीं इस समय। लेकिन आप इस ड्यूरेशन को आप और पढ़ाई कीजिए, और आपको लोन भी मिल सकता है। आज की डेट में बहुत लोन स्कीम्स आप इंटरनेट वगैरह देखें। मैं आगे आने वाले टाइम में ये स्टॉक मार्केट, कमोडिटी मार्केट, फॉरेक्स मार्केट पे भी बताऊंगा। तो आप, जैसे मैंने बताया, आपकी खुद की हॉबीज है, खुद का इंटरेस्ट है, आप उस पर इंटरेस्ट कीजिए। एक क्वेश्चन आया विवेक मल्होत्रा का है, ये चंडीगढ़ से हैं। इन्होंने लिखा है कि आई फाइंड योर प्रोग्राम मिसिंग एज यू टॉक ऑफ बूस्टिंग मोटिवेशन एंड ऑल दैट, बट पर्सन वो हैज नो मनी, हाउ ही कैन बी मोटिवेटेड? सो आई फाइंड दिस प्रोग्राम मिसिंग। विवेक मल्होत्रा है। देखिए, हम तो पहले ही कह रहे हैं कि देखिए, मैं मनी को कभी भी इतनी वैल्यू नहीं दे रहे। मनी इज अ पार्ट। हाँ, अगर आपके पास बेसिक्स नहीं है तो मनी सबसे पैरामाउंट इंपॉर्टेंस है। जैसे हम कहते हैं, हम सांस की इंपॉर्टेंस कब जाने? जब जिसको अस्थमा आया उसको बताया सांस कितनी इंपॉर्टेंट है। जिसको दांत का दर्द होता है तो पता चलता है दांत का दर्द क्या है। ऐसे ही पेट का दर्द, हर चीज है। तो मैं आपका क्वेश्चन समझ रहा हूँ विवेक जी, क्योंकि मैं सिर्फ मोटिवेशन की बात कर रहा हूँ। मोटिवेशन भी एक वेल्थ है, पीस और हैप्पीनेस भी वेल्थ है। मैं फाइनेंशियल वेल्थ की बात नहीं कर रहा, बट अगर आपके पास फाइनेंशियल वेल्थ नहीं है तो मैं समझ सकता हूँ कि आपके, इसलिए एजुकेशन, बेसिक एजुकेशन बहुत जरूरी है, वोकलाइज एजुकेशन ऑल दैट, उस पे फोकस करना। हॉबीज इंटरेस्ट सेकेंडरी है, तो आपको उस पे फोकस करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप इंटेलेक्चुअल कैपिटल करेंगे तो ही आपको कैपिटल मिलेगा। मैं स्टॉक मार्केट या किसी भी फील्ड की बाद में ही बात कर सकता हूँ, ट्रेडिंग या एक्सपोर्ट। जब तक आप बेसिक एजुकेटेड नहीं है या आपके पास खाने के नहीं है तो प्रॉब्लम तो है। आई कैन अंडरस्टैंड। तो आप कह सकते हैं प्रोग्राम मिसिंग नहीं। हमने देखिए क्या कि मेरा ये मानना है, हौसला सबसे जरूरी है। अगर आप किसी का हौसला बढ़ाएंगे तो वो पॉजिटिव थिंकिंग आएगी, एक सिक्रीशन होगी आपकी नेफ्रॉन्स, पॉजिटिव नेफ्रॉन्स, और डोपामाइन लेवल बढ़ेगा आपके अंदर, आपका खुद इच्छा होगी पढ़ने की। आप मुझे बिल्कुल, मैं आपको प्रोग्राम में बुलाऊंगा, और लिखें और बताएं कि आपने क्या किया है, क्या करना चाहते हैं, फाइनेंशियल कंडीशन क्या है। तो मैं इस क्वेश्चन को पक्का लूंगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत से लोगों ने इस तरह का लिखा है। बट आप मोटिवेटेड फील हमेशा कीजिए, क्योंकि आप एक जंग, जैसे मैं कहता हूं, जीत के आए हैं, और आपके अंदर भी जरूर स्ट्रेंथ होगी। उस स्ट्रेंथ को कई बार हम रियलाइज नहीं कर पाते, उस स्ट्रेंथ को रियलाइज कीजिए और उसके अंदर मेहनत करें, वो देखें आपको अच्छा रिजल्ट आएगा। फोकस उस पे करें। क्वेश्चन है, ये वरुण करवाल है और ये लिख रहे हैं, मैं आई एम एससी, इन्होंने अपनी सिटी तो बताया नहीं ऐसे, आई एम शेड्यूल कास्ट एंड आई फील एज अ सोसाइटी वी हैव बीन निग्लेक्टेड और ट्रीटेड बैडली बाय द अपर क्लास। दिस आई हैव सीन, आई बिलोंग टू अ स्मॉल सिटी। ठीक है, इन्होंने सिटी का नाम नहीं बताया। देखिए, ये तो है, ये यूपी के अंदर, बिहार के अंदर आज भी कास्टिज्म है, आज भी बहुत कुछ है। बट आज की डेट में सबसे बड़ी चीज क्या है, वरुण जी, आप एजुकेटेड हैं,
आज SC ST OBC कुछ भी नहीं है। मेरा मानना है तो रिजर्वेशन चलो शुरू शुरू में ठीक था, क्योंकि हमें उठाना था, एक लेवल पे लेके आना था, क्योंकि जो 500 साल पहले हुआ वो व्यवस्थित है ऑल दैट। लेकिन देखिए कास्ट कुछ भी नहीं है, सबसे बड़ी ह्यूमैनिटी है, आपके अंदर क्या कला है। आज बहुत से ऐसे मिनिस्टर्स हैं, बहुत से सेक्रेटरीज हैं, और आप लोग बहुत आगे बढ़े हैं। आज हमें देखिए दूसरी तरफ से बैलेंस भी चाहिए। मेरा यह मानना है कि पढ़ाई से या फिर मेरिट से बड़ा कुछ भी नहीं है। और आप जिस सिटी से बिलोंग करते हैं, वो अगर उनकी नैरो माइंडेड सोच है, आप अपना फोकस रखिए कि मुझे दिल्ली आना है या बॉम्बे जाना है, आप बड़ी सिटी पे कंसर्न, वहां पे आके बिजनेस या जॉब कीजिए। या अगर आप स्मॉल सिटी में रहना चाहती है तो देखिए लोग तो कहेंगे, लोगों का काम तो कुछ कहना, आप ऐसे लोगों को पे फोकस ही मत कीजिए। आज देखिए सोशल मीडिया में कितनी ट्रोलिंग होती है या कुछ, तो आप फोकस कीजिए पॉजिटिव लोगों पे। ऐसा नहीं कि हर कोई SC ST को नेगेटिवली देख रहा है, पहले डिस्क्रिमिनेशन भी थी जेंडर पे, बहुत सारा, आज नहीं है, आज हम इवॉल्व कर गए हैं, यही तो बेनिफिट है ग्लोबलाइजेशन का। तो आप अपना मोटिवेशन रखिए पढ़ाई की तरफ, अपने कैरियर की तरफ, अपने पार्टनर की तरफ, अपने अपने लिए सबसे बड़ी बात है। और ये SC ST या ये शूद्र क्षत्रिय कुछ नहीं है, ह्यूमैनिटी सबसे बड़ी चीज है। तो आप इस पे ध्यान दें और अपने आप को मोटिवेट कीजिए। कुछ भी आप सीख रहे हैं, हर आदमी में जो भी आपके अंदर कला है उसको आप स्ट्रेंथन करें, ये सबसे बड़ी मोटिवेशन होनी चाहिए। और कभी किसी से कंपेरिज मत कीजिए, आप अगर आए हैं तो यू आर अ विनर। ये क्वेश्चन भी बहुत आया, सिबलिंग राइवलरी, सिबलिंग कंपेरिजन, ऑल दैट, ये भी मैं लेता हूं। इस तरह के और भी क्वेश्चन हैं। माई ब्रदर्स हैव प्रोग्रेस्ड अ लॉट इन लाइफ, वन इज इन UK एंड वन इज इन कैनेडा। आई बिलोंग टू विलेज इन मानेसर, नियर मानेसर इन हरियाणा। वी हैव लॉट ऑफ लैंड, वी हैव लॉट ऑफ मनी, बट आई एम स्टिल हेयर हेयर इन इंडिया, वेयर एज दे आर एंजॉइंग लाइफ इन अब्रॉड, ऑल दैट। सो हाउ आई शेल फील मोटिवेटेड एंड वट आर योर सुजेशंस? आई एम एजुकेटेड पर्सन, MBSC। देखिए हाँ, नितेश नादिया, नितेश जी ये बहुत बड़ी बात है कि आप फार्मर होने के बाद इतनी यू आर एजुकेटेड, आपके ब्रदर्स ने और प्रोग्रेस करी है, तो आपको तो बल्कि खुश होना में, मतलब हो सकता है कि आपके ब्रदर्स की नेचर के ऊपर भी है, बट आप इसको पॉजिटिवली देखिए, क्योंकि आपकी ट्री एक ही है, आपके फादर एक ही है। अगर आप देखिए फादर होते तो आप कितना खुश होते, एक फादर के लिए कितनी खुशी है उनके सारे बच्चों ने प्रोग्रेस किया, आपने भी प्रोग्रेस किया, आप इंडिया में है तो क्या हुआ, आपने BSc करी है। और इसको पॉजिटिवली देखिए, हाँ अगर आपके ब्रदर आपको डिग्रेड करते हैं तो वो बहुत प्रिमिटिव सोच है, या कुछ मैंने देखा कि जो लोग अब्रॉड रह रहे हैं ऑल दैट, वो थोड़ा कुछ लोग हो सकता है कि वो शो करते हैं कि वो दे आर डूइंग वेरी वेल, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो सारे इंडियन फेस्टिवल बाहर नहीं बनते, या वो इंडिया को मिस नहीं करते। तो इंडिया की अपनी स्ट्रेंथ है, अपनी सकारात्मक चीजें हैं। एक ह्यूमन वो है, नेचर है, हमें दूर के ढूंढने सारे लगते हैं, तब वो सोच रहे हैं यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं, इसके पास रहने को इतने बड़ा घर है, हमारे पास कम है, इसके पास नौकर चाकर है, तो वी सी द अदर साइड क्वाइट पॉजिटिव। तो हर किसी की किस्मत है, आपको खुश होना चाहिए, आप उनको हक करें जब मिले, और उनके अंदर ये कभी भी नहीं आना चाहिए कि आप उनसे आपको कोई भी उस तरह की भावना है सब जेलस की, या मेरे को नहीं पता आप ये जेलस तो नहीं है कि आपके अंदर कोई कंपैरिजन की भावना है।
और खुश रहे आप, और आप अब्रॉड जाना चाहते हैं आप भी जा सकते हैं, लेकिन देखिए अब्रॉड लाइफ बहुत टफ है, सारे काम खुद करने पड़ते हैं। और ऐसा नहीं है कि अब्रॉड अच्छा, देखिए दोनों चीजें हैं, अब्रॉड में बहुत कुछ सीखते हो आप इंडिपेंडेंट बनते हो, लेकिन इंडिया की अपनी पॉजिटिव है। तो आपका मोटिवेशन यही होना चाहिए कि अपनी फैमिली को आगे बढ़ाएं, अपने बच्चों को, अपने कुछ फार्म एरिया को बढ़ाएं, जॉब्स दें, अच्छी सब्जियां उगाएं, या फिर जो भी आपने मल्टी स्टोरी बनानी है उसमें आप ध्यान दें, और कम्युनिटी को आगे बढ़ाएं, और खुश आपके ब्रदर बढ़ रहे हैं बल्कि उनको मेथड सुजेस्ट करें और आगे बढ़े उनके बच्चे। देखिए ये भी डिपेंड करता है कि कई बार क्या होता है ना, इतनी हमारी सोसाइटी में डेप्थनेस नहीं है कि वो एक फादर के लिए सारे बच्चे एक जैसे हैं, वो हमेशा चाहेगा कि उनके जितने भी 10 बच्चे हैं या 5 बच्चे हैं वो आगे बढ़े, वो कभी नहीं चाहेगा कि भाई भाई से जले, आप भी ये चाहेंगे। तो ये एक नेचर जो है ये काफी हमारी नैरो माइंडेडनेस भी है, ये आपकी गलती नहीं है, ये पूरी सोसाइटी में कुछ ऐसा है कि फादर अपने बच्चे के लिए कर देगा लेकिन भाई भाई के लिए नहीं करेगा। बाकी सबकी अपनी किस्मत है, आप उसको पॉजिटिवली देखिए, कोई किसी के लिए, देखो बच्चों के लिए तो आप करते हो अच्छी बात है क्योंकि वो आप पे डिपेंडेंट है, आपकी ट्री है, बट आप भाई से भी आप अपने आप को कंपेयर मत कीजिए। हाँ लेकिन वो अगर वो करते तो आप उनको फिर ज्यादा एंटरटेन मत करें, क्योंकि देखिए पॉजिटिविटी होना बहुत जरूरी है। आप एक ब्रदर से बात कर सकते हैं, भाई तुम कोई सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स क्यों दिखाते हो, और फिर इंडिया इंडिया क्यों करते हो। तो इंडिया की अपनी बहुत स्ट्रेंथ है, अब्रॉड की अपनी स्ट्रेंथ है। अगर हम देखिए, मैंने एक चीज देखी है कि हम इंडिया में रहते हैं, मैंने अब्रॉड, तो हम ना इंडिया को कई बार मतलब कि भाई हमारे देश में ये मिसिंग है, ये मिसिंग है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसको सकारात्मक वे में हमें सोचना चाहिए। कुछ चीजें हमारे अंदर मिसिंग है और कुछ चीजें वेस्टर्न कंट्रीज में मिसिंग है। हम उनका इंफ्रास्ट्रक्चर ले लें, हम उनकी मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस ले लें और अपना कल्चर रखें और उनकी ब्रॉड माइंडेड नेचर देख लें और अपने कल्चरल वैल्यूज को रखें, तो हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं। कि हम आज देखेंगे पेंडेमिक में आज इंडिया का मॉर्टेलिटी रेट देखें, कि हम ऐसी ऑक्सीजन में ऐसी एनवायरनमेंट में रह लेते हैं, ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है जो एक फॉरनर नहीं रह सकता। आज भी आप इंडिया में देखें कोविड के कारण मॉर्टेलिटी रेट क्या है, चला नहीं है। तो हमें इसी सिलसिले में पॉजिटिव थॉट के साथ रहना चाहिए और अपनी कम्युनिटी को, अपनी सिटी को, अपने घर को आगे बढ़ाना चाहिए। और मनी हमारा सिर्फ एम नहीं होना चाहिए, कि मनी के अलावा बहुत कुछ है। अगर हम आगे बढ़ाएं तो हमारा कम्युनिटी हर चीज आगे बढ़ेगी, और हमें पॉजिटिविटी देखनी चाहिए सिर्फ कल्चर के लिए नहीं, बहुत सी चीजों के लिए। आज जैसे बताया हम कहीं भी अडेप्ट कर सकते हैं, जिसने अगर गाड़ी यहाँ पे चला ली दिल्ली में तो वो गाड़ी कहीं पे भी चला सकता है, उसका पेशेंस लेवल बढ़ता है, और इसको आप उसमें भी कर सकते हैं, मैनेजमेंट में भी यूज कर सकते हैं, आपका पेशेंस लेवल बढ़ता है, आप बहुत कुछ सीखते हैं। आप इतनी भीड़ से निकलते हैं तो आप पब्लिक में डील कर सकते हैं, तो सी पॉजिटिवली। आपको कोई भी क्वेश्चन हो रिगार्डिंग मोटिवेशन आप मुझे लिख सकते हैं, आप अनोनिमस भी लिख सकते हैं, हम कॉन्फिडेंशियल रखेंगे आप चाहेंगे तो। मेरा ईमेल आईडी लिखिए, रिची गैप्स RICHIEGAPS RISHIE@gmail.com। कोई भी क्वेश्चन हो रिगार्डिंग मोटिवेशन, इंस्पिरेशन या बिजनेस के लिए भी आप मुझसे जरूर पूछें। मैं चाहूंगा आप बढ़ें, मेरी सोच ये है आप बढ़ेंगे तो हम सब बढ़ेंगे, इकट्ठे मिलके हमें आगे बढ़ना है और हमारे कम्युनिटी को आगे बढ़ाना है, एकता रखनी है, भाईचारा रखना है, और सिर्फ बोलने के लिए नहीं सोच के लिए भी। तो आप हमारे चैनल को, थीम पसंद आए सब्सक्राइब करें, और हम हमारा ये सपना है सब इकट्ठे मिलकर आगे बढ़े एकता के साथ। धन्यवाद, थैंक यू।